अस्सलाम वालेकुम। ये एक नए व्लॉग के साथ जी। ये दरिया के किनारे ये सोना निकालने के लिए ये खुदाई हुई है। वो सामने छानने पर ये वो डेरियाँ हैं जो जिसमें से ये इन्होंने छानने लगाई रखे हैं। छानना हो गया, ये छानों की तरफ ही हम जा रहे हैं। ये खुदाई ये एक्सवेटर मशीन से करते रहें जो उधर ऊपर खड़ी है। अब तो ये काम किसी वजह से बंद पड़ा हुआ है, लेकिन ये एक और आगे दरिया के किनारे उधर ये काम चालू है। इसका तरीक़ाकार ये है कि ये एक्सवेटर मशीन से इसको बकेट भर के इसके ऊपर डालते थे और जो मोटे कंकर और वो फंस के नीचे चले जाते थे। आगे जो रेत वगैरह है वो इसमें जो ये पड़ा है इसमें आ जाते थे। दूसरे छानने का भी यही तरीक़ाकार है। ये देखें, कोई इतनी बड़ी साइंस नहीं है। ये सीधा सीधा सरिया इन्होंने वेल्ड करवा के इस तरह लगाए हुए हैं जिसमें से पत्थर नीचे गिर जाते हैं और मिट्टी, फिर ये मिट्टी को उसके बाद छान लेते हैं पानी की मदद से। फिर लास्ट स्टेज इसमें से जो बारीक रेत बच जाती है पारे की मदद से निकाल लेते हैं। वो सामने दरिया बह रहा है, ये रेत की दूसरे पार, और ये यहाँ से लेके वो आगे तक खुदाई इन्होंने की हुई है। ये सारी खुदाई वाली जगह है, ओ आगे तक। ये लास्ट में जो रेत है उसको उसमें ये पारा डाल के सोना फिर अलहदा कर देते हैं। ये तकरीबन जो जहाँ एक्सवेटर लगी होती है वहाँ सुनने में तो यही आया है कि 1 तोला सोना ये डेली निकाल रहे हैं, लेकिन इसमें इनका लेबर कास्ट और जनरेटर वगैरह भी लगाना पड़ता है, एक्सवेटर का खर्चा, ये सारे खर्चे भी इसी में से ये निकालते हैं। अच्छी प्रोडक्शन है लेकिन साथ अखराजात भी हैं। ये काफ़ी जगह पे अब दरिया सिंध पे ये अब सीन चल रहा है। ये सारी खुदाई हुई है, वो आगे रेत पड़ी है, रेत में से सोने के ज़रे होते हैं, वो भी ये अलहदा करते हैं। कई लोगों ने खुद अपने तौर पे 2-3 बंदों ने मिल के वो रेत को छानना लगा के उस तरह भी निकाल रहे हैं पारे की मदद से। आज का व्लॉग यहाँ तक कीजिए, नेक्स्ट व्लॉग इंशाल्लाह फिर बनाएंगे। अल्लाह हाफ़िज़।